Hi guys, very good morning. This is Shahab Ahmed here, and today we are going to read a poem Blow through winter wind. ए सर्द हवा तू चलती जा. And this poem is written by William Shakespeare, the greatest playwright and poet. So it will be better to introduce you to the poet. William Shakespeare was born 1564 and died 1616. विलियम शेक्सपियर का जन्म 1564 और उनका देहांत 1616 में ग्लैममेकर स्टेटफोर्ड ऑन एवन इंग्लैंड में हुआ। उन्होंने बेसिक शिक्षा प्राप्त की और 18 साल की उम्र में एने हैथवे से उनकी शादी हो गई और फिर वो लंदन मूव कर गए। वो एक महान प्लेराइटर और पोएट थे और कुछ साल बाद वो एक मुख्य कलाकार और प्लेराइटर के तौर पर मशहूर हुए। उनकी सबसे बड़ी कामयाबी, सबसे अहम काम देखने को मिला हेलमेट में, जो उन्होंने 1602 में और फिर ओथेलो 1604 में, किंग लियर 1605 में और मैकबेथ 1606 में। उन्होंने 154 सोनेट्स लिखे हैं। उनमें से कुछ एक आकर्षक नौजवान व्यक्ति के बारे में है जो शादी की ख्वाहिश रखता है, और दूसरा एक रहस्यपूर्ण उनका काम है एक ऐसी लेडी के बारे में, डार्क लेडी, जो लव ट्रायंगल है, त्रिकोण प्रेम है, जिसमें एक महिला है और दो पुरुष के बीच का जो संबंध है उसको उन्होंने दर्शाया है। इस तरह के बेशुमार नंबर्स हैं जो उन्होंने लिखे हैं। ब्लो थ्रू विंटर वाइंड, ये कविता एक इंसान के एहसान फरामोशी के बारे में है। एक ऐसे व्यक्ति जो नाशुक्रा हो, नाशुक्रगुजार हो, उसके बारे में है। और एक नाशुक्रगुजार इंसान की मिसाल उन्होंने इस तरह दी है जिस तरह से कि सर्द हवाएं उतनी तकलीफ़ दे नहीं होती है एक इंसान के लिए जितना कि एक ऐसा व्यक्ति जो नाशुक्रगुजार हो, वो किसी के साथ नाशुक्री करे, उनका होना तकलीफ़ दे है। यही इस पोएम में बताया गया है। नाउ आई एम गोइंग टू ट्रांसलेट दिस पोएम। ब्लो थ्रू विंटर वाइंड, ए सर्द हवा तू चलती जा। ब्लो थ्रू विंटर वाइंड, ए सर्द हवा तू चलती जा। थू आर्ट नॉट सो अनकाइंड, क्योंकि तू संग दिल बेरहम नहीं है। एज मैंस इंग्रेटिट्यूड, जितना कि इंसान के नाशुक्री एहसान फरामोशी है। ए सर्द हवा तू चलती जा, क्योंकि तू इस कदर बेरहम संग दिल नहीं है जितना कि इंसान के नाशुक्री और एहसान फरामोशी है। दे टूट इज़ नॉट सो कीन, क्योंकि तू नोकीला नहीं है। थे टूट इज़ नॉट सो कीन, क्योंकि तू नोकीला नहीं है। बिकॉज तू आर्ट नॉट सीन, क्योंकि तू दिखता नहीं है। ए सर्द हवा तू चलती जा, क्योंकि तेरे नोक चुभते नहीं हैं, नोकीले नहीं हैं, और क्योंकि वो दिखते नहीं हैं। ऑल्दो दे ब्रीथ वेरी रूड, हालांकि तेरा सांस लेना सख्त है। ऑल्दो दे ब्रीथ वेरी रूड, हालांकि तेरा सांस लेना सख्त है। ए सर्द हवा तेरा सांस लेना सख्त है। हे हो सिंग, हे हो ऑनटू दिस ग्रीन हॉली। हे हो सिंग, हे हो ऑनटू दिस ग्रीन हॉली। ओहो इस हरी सब्ज वादियों में गाए जा। ओहो इस सब्ज वादियों में गाए जा। मोस्ट फ्रेंडशिप इज फिजिंग, अक्सर दोस्ती ख़त्म हो जाती है, अक्सर मित्रता ख़त्म हो जाती है। मोस्ट लविंग मेर फुली, बहुत ज़्यादा मोहब्बत की वजह से और बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ी की वजह से। अक्सर दोस्ती ख़त्म हो जाती है बहुत मोहब्बत की वजह से और बहुत बेवकूफ़ी की वजह से। अक्सर दोस्ती ख़त्म हो जाती है बहुत प्रेम की वजह से, बहुत बेवकूफ़ी की वजह से। देन
हे हो द होली, आहा ये सब्ज वादियाँ, आहा ये शादाबी, then लाइफ इज़ मोस्ट जोली, और ज़िंदगी कितने ही आनंददायक है, ज़िंदगी कितनी खुशगवार है। द लाइफ इज़ मोस्ट जोली, ज़िंदगी खुशियों से भरी हुई है। फ्रीज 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 थ्रू बिटर स्काई, फ्रीज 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 थ्रू बिटर स्काई, तू थम जा, तू जम जा, तू रुक जा उस आसमां की तरह, तू थम जा, तू रुक जा उस आसमां की तरह। तो दोस्त नोट बाइट सुनाए, और दोस्त करीब होकर काटते नहीं हैं। दोस्त वो नहीं हैं जो करीब होकर काटते हों। एस बेनिफिट फॉरगेट, और लाभ को भूल जाते हों और फ़ायदे को। दोस्त वो नहीं हैं जो करीब आकर आपको डसे, करीब आकर काटता हो और फ़ायदे को भूल जाता हो। तो वाटर्स रैप द स्टिंग इज़ नॉट सो शार्प, पानी की लहर, पानी के थपेड़े और डंक मारना भी इतना तेज़ नहीं है। पानी के थपेड़े और डसना भी इतना तकलीफ दे नहीं है। एज फ्रेंड्स रिमेंबर्ड नोट, जितना कि दोस्त का याद ना करना। एक दोस्त का याद ना करना जितने तकलीफ दे है, उतने पानी के तेज़ थपेड़े और डंक मारना भी सख्त नहीं है। हे हो सिंग, हे हो ऑनटू द ग्रीन हली, और इस सरशब्द शादाबी में गाए जा, तो गाए जा ओहो। मोस्ट फ्रेंडशिप इज़ फिजिंग, मोस्ट लविंग महफिले, और अक्सर दोस्ती ख़त्म हो जाती है, समाप्त हो जाती, अंत हो जाती है। अक्सर दोस्ती का ख़त्म हो जाता है बहुत ज़्यादा मोहब्बत की वजह से और बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ी की वजह से। देन हे हो द हॉली, दिस लाइफ इज़ मोस्ट जोली, ओह ये ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है, कितनी आनंददायक है। Summary of the poem. It's all about ingratitude, man's ingratitude. विलियम शेक्सपियर एक बहुत ही महान कवि रहे हैं, इंग्लिश के बहुत ही महान कवि रहे हैं। विलियम शेक्सपियर इस छोटे से पोएम के माध्यम से उन्होंने बहुत ही खूबसूरती से एक बात बताने की कोशिश की है कि अगर आप किसी से जुड़ते हैं, आपका चाहे वो दोस्त हो, चाहे सगे संबंधी हो, और जब वो आपके द्वारा किए गए एहसान को भूल जाए, उनको जिस कदर आपके लिए शुक्रगुजार होना चाहिए वो उसको भूल जाए, तो ये बहुत ही तकलीफ़देह है। वो दोस्त जिसके आप बहुत करीब रहे हैं और वो आपको भूल जाए, वो आपको याद ना करे। और एक चीज़ इन्होंने और भी बड़े सारे एग्जाम्पल दिए हैं कि पानी के तेज़ थपेड़े भी उतनी तकलीफ़देह नहीं है, किसी ऐसे चीज़ का डंक मारना भी उतनी तकलीफ़देह नहीं है जितना कि एक दोस्त का याद ना करना। इस पोएम के माध्यम से उन्होंने दोस्ती, इम्पोर्टेंस ऑफ फ्रेंडशिप पर रोशनी डाली है कि दोस्त कितना ज़्यादा, कितने अहमियत रखता है हमारी ज़िंदगी में और हमें उनसे किस तरह से डील करना चाहिए। अक्सर दोस्त अपने फ़ायदे की वजह से हमसे जुड़ते हैं और फिर वो अलग हो जाते हैं। एक्चुअल में वो दोस्त नहीं, दोस्त वो हैं जो हर हाल में हमें याद रखे और हमसे करीब रहें। कहना यह है कि अगर आपका कोई दोस्त है जो आपका बहुत ख़ास है तो उन्हें ख़ास बने रहना चाहिए। वो फ़ायदे के लिए सिर्फ़ आपसे जुड़े, ये दोस्ती नहीं है। वो दुख सुख, गम खुशी हर हाल में आपके साथ हों। I hope you like this poem, and at last I want to tell you, if you have any doubts or any questions related to this poem, you can ask me by comment. Thank you so much. Have a great day.